रिया की एक प्यारी गाय थी। एक दिन गाय बीमार हो गई, जिसे देखकर रिया बहुत उदास हो गई। रिया ने तुरंत डॉक्टर को बुलाया। डॉक्टर ने आकर गाय का इलाज किया। कुछ ही दिनों में गाय ठीक हो गई। गाय को स्वस्थ देखकर रिया बहुत खुश हुई और गाय भी खुशी से उछलने लगी। अब रिया और उसकी गाय दोनों खुशहाल जीवन जी रहे हैं।